दोस्तों, आपके ओबीएस में यदि साउंड कार्ड ठीक से वर्क नहीं कर रहा है, कहीं कर रहा है, कभी नहीं कर रहा है, कभी आवाज़ आ रही है, कभी कट कट के आ रही है, तो इसका एक सॉल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ। सीधा आप ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। कोशिश करूँगा कि इस जो मैं बता रहा हूँ वैसे आप सेटअप फॉलो करोगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, कुछ नहीं करना, सीधा तो पहले अपना ये कैप्चर कार्ड है, तो कैप्चर कार्ड को इन्वेल्ट करेंगे। कैप्चर कार्ड को इन्वेल्ट करेंगे तो ये माइक पे जाएंगे, डिवाइस यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। अभी आ नहीं रहा तो इसको खींच के दोबारा से लगाते हैं। ठीक है, इसको खींच के दोबारा लगा दिया। अब इसको माइक को सिलेक्ट करेंगे, ये आ गया आपका USB 2.0। देखिए, यही 2.0 ये अपना साउंड कार्ड है। सेलेक्ट कर लिया है, इसमें हमिंग साउंड आ रहा है, देखिए। ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम अपनी ये नहीं है, अपन को प्रॉब्लम सॉल्व करना है। साउंड आ रहा है, कट कट के आ रहा है। यदि हम किसी गाने की आवाज़ लगाते हैं तो वो दब जाती है, फिर ऊपर, फिर चलने लगती है, फिर रुक जाती है। ठीक से जो गाना बजना चाहिए वो OBS में बज नहीं पा रहा है, USB के द्वारा, जो साउंड कार्ड है उसके द्वारा। तो इसके लिए हम सीधा सीधा एक स्टेप मैं आपको फॉलो करके बता रहा हूँ। ये साउंड पे जाना है, साउंड सेटिंग पे जाने के बाद सीधा कहीं नहीं जाना, सीधा सीधा साउंड में जाना है। ये साउंड है, इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आना है, थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपका ये है ऑल डिवाइस। इसमें ये माइक्रोफोन वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। माइक्रोफोन सिलेक्ट करने के बाद ये आप देख रहे होंगे एक ऑप्शन आ रहा है, ये सारी सेटिंग यही रखना है। डोंट अलाउ कर दोगे तो आपका ये USB माइक काम नहीं करेगा, माइक्रोफोन। और ये आपको चैनल 1 16, ये 16 ही रखना है, इतना ही रखना है। मैं अभी इतने पे ही चलाता हूँ। उसके बाद सीधा टेस्ट माइक के लिए ये वॉल्यूम है इसका, जो USB से आप ऑडियो दोगे या फिर माइक है आपका, तो उसके लिए यही काम करेगा। तो सीधा अपना मेन ऑप्शन है ये वाला, देखिए ये जो आपको दिख रहा है ऑडियो, इसको यहाँ से ऑफ रखना है। ये कभी कभी ऑन हो जाता है ऐसे, ये डिवाइस डिफ़ॉल्ट इफेक्ट में नहीं जाना चाहिए। यदि डिवाइस इफेक्ट उसमें चला गया तो आपकी ये कट कट के आएगी। ये सेटिंग आपकी ऑन होगी तो ये आपका डिवाइस आपका वर्क सही से नहीं करेगा। आपको इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, इसको ऑन करते ही ये आपका इफेक्ट में रहेगा, इफेक्ट नहीं रखना है। यदि इफेक्ट पे काम कर रहा है तो इफेक्ट चेक कर लीजिएगा, यदि नहीं है तो इसको ऑफ ही रखना है। ऑफ करने के बाद ये आप फिर से उस पर जाएंगे, देखिए ये साउंड आने लगा। लेकिन हम जैसे ही इसको डिफ़ॉल्ट करेंगे, देखिए ये साउंड चला गया, ये देख लीजिए गायब हो गया। अब ये साउंड आएगा और जाएगा बार बार। ये प्रॉब्लम हो रही है, तो ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। मेरे पास एक और मोबाइल नहीं है ना, मैं आपको गाने इसमें म्यूजिक चला के भी आपको चेक करवा देता। अब मैं ऑफ पे ही चलाता हूँ, मैं भी बहुत परेशान हो गया। उसके बाद ही मैंने ये सॉल्यूशन मुझे मिला है, और आपकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। कोशिश कीजिएगा, यदि नहीं होती तो अदर स्टेप फॉलो कीजिएगा आप। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।